हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। तो देख सकते हैं इधर का नज़ारा। देखिए देखिए, 4 ठो जो बिल्ली का बच्चा था खा गया था, बड़का बिलरा उसी को फाड़ने गई थी। आया था फिर खोजने के लिए कि और है कि नहीं। कितना हरामी है बताइए। सिर्फ जानवर इंसान का दुश्मन नहीं होता है, जानवर के भी दुश्मन होता है। माता रानी का दर्शन करिए, बोलिए जय माता जी, बोलिए जय जय माता जी, हर हर महादेव। देखिए टाली पर रखा था, अभी नया गाछ है पौधा तुलसी का, अभी टाली पर रखे हैं। तो सभी को मेरा गुड मॉर्निंग। छोटे बड़ों जितने भैया लोग हैं सबको प्रणाम। छोटे लोग को ढेर सारा प्यार आशीर्वाद, बहन लोग को, दीदी लोग को, सबको मेरा गुड मॉर्निंग। तो आप बताइए आप लोग कैसे हैं। मेरे ख्याल से अच्छे ही होंगे, स्वस्थ मस्त फिट होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तभी फिट रहिए, मस्त रहिए, अपने अपने कामों में व्यस्त रहिए। तो देखिए मैं दुकान कर रही हूँ अभी, देखिए देखिए हेलो गाइस, आप लोग वीडियो देखते हैं, आप लोग लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते, क्यों? मैं तो सभी का वीडियो का लाइक सब्सक्राइब करती हूँ। जितना मेरा सामने वीडियो आता है सबके करती हूँ। जितने मेरे छोटे बड़े भाइये हैं सबके लिए मैं बोल रही हूँ। ऐसे तो